Very good morning. So in the previous class, we had done about parliament, what is the parliament and what is its composition, right? We'll just quickly recapitulate it and then we will move to its functions, right? So as far as parliament is concerned, it is said because parts is having two houses, right? One is the Rajya Sabha. One is the Lok Sabha, right? As far as Rajya Sabha is concerned, it is known as the Council of States. It is known as Council of States. It is also known as the Upper House. It is also known as Upper House, right? As far as its members are concerned, right? There are total number, right? There is, it has 233 elected. 233 elected and 12 nominated members. Total होते हैं 245 members, जिनमें से 233 जो हैं that are elected by the members of legislative assemblies of states, elected by members of legislative assemblies of the states, and 12 are nominated by the president. 12 are nominated by the president. As far as Lok Sabha is concerned, it is known as House of People. House of People. It means these are the members are directly elected by the people. They are directly elected by the we people, the citizens, right? It is also known as the Lower House. Though it is very powerful, but still it is known as the Lower House. As far as its members are concerned, total members are 545, out of which 543 are elected, 2 are nominated. 543 are elected and 2 are nominated. So total हो गए 545. ये जो members होते हैं लोकसभा या राज्यसभा के, they are called as the members of parliament. जो members होते हैं हम इन्हें कहते हैं members of parliament. Right? Whereas the members of the state legislative assemblies, अभी आपने recently अभी election results declare हुए थे असम, केरला, पुडुचेरी, वेस्ट बंगाल, ये सारी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज, राइट? अब यहाँ पे जो मेंबर्स इलेक्ट हुए हैं, दे आर कॉल्ड एमएलएस, दे आर कॉल्ड एमएलएस, और दे आर द मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज, मेंबर्स ऑफ स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज, लेकिन जो मेंबर्स पार्लियामेंट के लिए इलेक्ट होते हैं, दे आर नोन एज द एमपीज, राइट? उन्हें कहा जाता है members of parliament, right? So ये थी आपके a composition of the parliament, right? Now we will move
with its functions. इसकी फंक्शन क्या होता है? तो ये जो पार्लियामेंट हमारी कंट्री में जैसे मैंने बताया था उसको संसद कहते हैं. हर कंट्री में इट इज कॉल्ड बाय डिफरेंट नेम्स. व्हाट डिफरेंट नेम्स? अब जैसे रशिया है, रशिया में इट इज कॉल्ड एज अ ड्यूमा, राइट. अब जर्मनी में इट इज नोन एज अ रिचटैग. ऐसे हर जगह इनका अलग अलग नाम से इनको बुलाया जाता. Now we are here to talk about the functions of the parliament. The very first function is to select the national government. Right? Ab national government kaise select hoti hai? By the elections. Right? Elections takes place after every 5 years. Right? Elections hote hain हमारी कंट्री में आपके एवरी 5 years, राइट. अब इलेक्शंस के हिसाब से जो हमारी कंट्री है, राइट, इलेक्शन की कन्वीनियंस के हिसाब से हमारी जो कंट्री है उसे डिवाइड किया गया है 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, राइट. Constituencies. From the election point of view, the country is divided in a few parts. That is, the number is 543 parts. जहाँ से elections जो है जहाँ पर contest किए जाते हैं, right? So ये 543 constituencies हैं, इनको seats भी कहते हैं, right? इसे seats भी कहा जाता है. So हर constituency से one representative is elected. Right, and in almost every constituency, the political parties they have their candidates, right? और उन candidates में से लोग जो है एक candidate जो है वो चुनते हैं. हमने vote देना होता है, right? हमारे सामने काफी सारे candidates होते हैं. उस candidate में से हम एक person को vote दे सकते हैं, right? And on that basis, the candidate who gets the maximum votes, the candidate who gets the maximum votes won the election, right, and he is elected from that constituency and hence he becomes the member of parliament or MP. ये हम इलेक्शन की बात कर रहे हैं. ये जो इलेक्शन होते हैं लोकसभा के होते हैं, राज्यसभा के इलेक्शन में हम पार्टिसिपेट नहीं करते. दीज आर द इलेक्शंस ऑफ लोकसभा. राज्यसभा के इलेक्शन में वी सिटीजंस वी डोंट पार्टिसिपेट. दोज मेंबर्स आर एज आई ऑलरेडी सेड आर इलेक्टेड बाय द मेंबर्स ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबलीज ऑफ द स्टेट्स, राइट. जिस मेंबर को सबसे ज्यादा वोट मिल गए वो इलेक्शन जीत गया और वो बन गया एमपी, राइट. अब लोकसभा में 543 सीट्स हैं. अब अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने गवर्नमेंट बनानी है तो उसे क्लियर मेजॉरिटी चाहिए होगी, दैट इज मोर देन हाफ द नंबर ऑफ मेंबर्स. सो से अराउंड 270. 543 में से कम 270 मेंबर्स हैं तो एक पॉलिटिकल पार्टी के जीते होने चाहिए. अगर एक पॉलिटिकल पार्टी के नहीं जीते हुए हैं तो पॉलिटिकल पार्टी क्या कर सकती है? वो कुछ छोटी पार्टीज को अपने साथ मिला सकती है, राइट. और अगर उसको इतनी मेजोरिटी मिल जाती है देन दैट पॉलिटिकल पार्टी विल फॉर्म द गवर्नमेंट. कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जिसे मेजॉरिटी मिल जाती है कम से कम इतनी सीट्स, राइट, कम से कम इतनी सीट्स इन लोकसभा इलेक्शंस, वो गवर्नमेंट फॉर्म कर सकती है. सो व्हाट हैपेंस कि पिछले काफी सालों से ऐसा ही हो रहा है, किसी एक सिंगल पार्टी को इतनी मेजॉरिटी नहीं मिल पाती. सो व्हाट हैपेंस कि जो बड़ी बड़ी पार्टीज है ना ये छोटी पॉलिटिकल पार्टीज को अपने साथ मिला लेती. तो उस समय क्या होता है कि जो गवर्नमेंट बनती है वो एक सिंगल पॉलिटिकल पार्टी की नहीं बनती है, दैट इज अ कोलिशन ऑफ द कैसे डिफरेंट पार्टीज. उसे हम क्या कहते हैं? कोलिशन गवर्नमेंट. व्हेन द गवर्नमेंट इज
when the government is formed with more than one political party. जब एक पॉलिटिकल पार्टी से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज मिलकर गवर्नमेंट बनाती है तो हम उसे कहते हैं कोलिशन गवर्नमेंट, मिक्स पार्टी होती है। ये तो हो गया रूलिंग पार्टी, भाई जिसने गवर्नमेंट बनानी। तो जिस पॉलिटिकल पार्टी को सबसे ज्यादा वोट्स मिल जाते हैं, सबसे ज्यादा उसके मेंबर्स जो है इलेक्शन जीतते हैं, तो प्रेसिडेंट कॉल्स द लीडर ऑफ दैट पर्टिकुलर पार्टी एंड आस्क हिम टू इनवाइट हिम टू फॉर्म द गवर्नमेंट, राइट, इनवाइट हिम टू फॉर्म द गवर्नमेंट, राइट। सो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी से अगर मैं एग्जाम्पल, किसी पॉलिटिकल पार्टी को 272 सीट्स नहीं मिली, से 150 मिल गई या 200 मिल गई, अब उसके पास 72 सीट्स कम है, राइट, तो वो क्या करेगा, वो छोटी छोटी पॉलिटिकल पार्टीज को अप्रोच करेगा कि हमारे साथ मिल जाओ, और उनके जो जीते हुए मेंबर्स हैं वो फिर ये अपने में मिला लेते हैं, अपनी मेजोरिटी प्रूव कर देते हैं और गवर्नमेंट बना लेते हैं। इस टाइप की गवर्नमेंट का एक सबसे बड़ा नुकसान क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, when the coalition government is made, तो ऐसे में जो रूलिंग पार्टी है ना उसको अपने बाकी जो पार्टी के साथ मीटिंग के लिए ध्यान रखना पड़ता है, किसी को कोई मिनिस्ट्री दे दी, कोई और उसका फेवर कर दिया, तो ऐसे में जो रूलिंग पार्टी होती है वो इंडिपेंडेंटली पर डिसीजंस नहीं ले पाती, उसे उन पॉलिटिकल पार्टीज का ध्यान रखना पड़ता है जिन्होंने सपोर्ट किया होता है, राइट, ये है रूलिंग पार्टी। अब 543 के 545 में से 272 जो है उन एमपीज ने मिलकर बना ली गवर्नमेंट, राइट, जो बाकी मेंबर्स है उनका क्या बना, सारे जो 545 मेंबर्स हैं सारे के सारे तो गवर्नमेंट उन्होंने बनाई नहीं, गवर्नमेंट तो बनाई 272 या 300 मेंबर्स ने, रूलिंग पार्टी के थे उनकी गवर्नमेंट बन गई, बाकी कहाँ है, बाकी सारे पर्सन भी रूलिंग पार्टी के तो नहीं है, दे फॉर्म्स द ऑपोजिशन, ऑपोजिशन जो है दैट मे बी अ सिंगल पार्टी, अ सिंगल पार्टी कैन ऑल्सो फॉर्म द ऑपोजिशन, जब सिंगल पार्टी को लगता है कि उसकी भी इतने सारे मेंबर्स जो हैं इलेक्शंस में नहीं जीते हैं और वो गवर्नमेंट के ऊपर इतना प्रेशर नहीं डाल सकती है बीइंग इन ऑपोजिशन, राइट, तो वहां भी वो कोलिशन कर लेते हैं, वो छोटी पार्टीज जो हैं जिन जो किसी और पॉलिटिकल पार्टी के रूलिंग के नहीं है उन्हें अपने साथ मिला लेते हैं और एक ऑपोजिशन पार्टी बन जाती है, राइट, उसमें जो सबसे बड़ी पार्टी होती है उसे ऑपोजिशन पार्टी कह दिया जाता है। अभी अगर हम अपनी कंट्री की सेंटर की बात करें तो सेंटर में बीजेपी जो है दैट इज द रूलिंग पार्टी और ऑपोजिशन में द कांग्रेस इज द ऑपोजिशन पार्टी, क्योंकि ऑपोजिशन बाकी पॉलिटिकल पार्टीज भी है बट उन सब में सबसे बड़ी जो है वो कांग्रेस है, तो कांग्रेस जो है दैट इज वी कॉल कांग्रेस एज द ऑपोजिशन पार्टी। अब ऑपोजिशन पार्टी जो है व्हाई इट इज रिक्वायर्ड, why it is required, जितना opposition strong होगा उतनी ही government strong होगा, जितनी opposition strong होगा उतनी ही ruling party strong, क्यों, opposition का काम क्या है, जो ruling government है उसको oppose करना, right, जो भी government कर रही है उसको oppose करना है, उसकी अगर ऑपोजिशन में कोई होगा ही नहीं, अगर ऑपोजिशन में कोई होगा ही नहीं तो गवर्नमेंट तो अपनी मर्जी से रूल करेगी, व्हेन द गवर्नमेंट नोज दैट नो वन इज देयर टू क्वेश्चन, राइट, जब गवर्नमेंट को पता है क्वेश्चन करने वाला कोई नहीं तो गवर्नमेंट तो अपनी मर्जी करेगी। अब अगर मैं आपकी क्लास में एक एग्जाम्पल दूं कि आपकी क्लास मॉनिटर्स बनाए हो, राइट, सपोज व्हाट हैपेंस कि जब मॉनिटर्स बनाए होते हैं तो बाकी स्टूडेंट्स क्या करते हैं,
they come to the teacher and they often complain, right? They often complain कि मैम ये मॉनिटर ऐसे कर रहा है, मॉनिटर वैसे कर रहा है, या उसकी बहुत सारी कंप्लेंट्स लेकर आते हैं, राइट? सो होता क्या है कि अगर मॉनिटर्स की कंप्लेंट्स नहीं आएंगी, या मॉनिटर को ये पता होगा कि मैं जो मर्जी कर लूं, यहाँ कौन सा मेरे को किसी ने कुछ कहना है, सो मॉनिटर विल माइंड द क्लास एज पर हिज ओन विशेस, बट व्हेन ही नोज दैट समवन इज देयर टू क्वेश्चन हिज वर्किंग एंड द क्लास टीचर विल आल्सो आस्क दैट व्हाई ही इज डूइंग सो ही विल ट्राई नॉट टू कमिट एनी मिस्टेक्स एंड विल ट्राई टू माइंड द क्लास प्रॉपरली कि उसकी खुद की कंप्लेंट ना आए, अदरवाइज उसकी मॉनिटरशिप जो है वो ले ली जाए. He should be in the fear. He should be having this in mind. Somebody is there to question his working. ऐसे ही हमारी कंट्री में ऑपोजिशन बहुत जरूरी है. अगर ऑपोजिशन नहीं होगा, when the opposition will not be there, then the ruling government will rule as per its own wishes. और वो एक डेमोक्रेसी नहीं होगी, वो एक ऑटोक्रेसी हो जाएगी, जहां पर एक पर्सन के विश से पूरी कंट्री जो है वो रन हो रही है. राइट, एनी हाउ एज मेंशन की हमने जो मेन इंपॉर्टेंट फंक्शन जो था एक पार्लियामेंट का, दैट वाज टू सेलेक्ट द नेशनल गवर्नमेंट, राइट? तो जैसे मैंने बताया कि रूलिंग गवर्नमेंट जो है वो फॉर्म होती है और जिसको मेजोरिटी मिल गई वो रूलिंग गवर्नमेंट बना देती है. अब जिस पार्टी को सबसे ज्यादा मेजोरिटी मिली है उसका लीडर जो है ही विल बिकम द प्राइम मिनिस्टर, राइट? ही विल बिकम द प्राइम मिनिस्टर एंड अदर मेंबर्स आर द एमपीज और द मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, राइट? अब एक बार प्राइम मिनिस्टर बन गया, राइट? प्राइम मिनिस्टर बन गया, अब उसने क्या करना है, उसने प्रेसिडेंट के साथ डिस्कस करके मिनिस्ट्री फॉर्म करनी, राइट? उसने आगे अपनी एक टीम बनानी है, टीम ऑफ द मिनिस्टर्स, जिसे हम कहते हैं मिनिस्ट्री, जिनका काम है अब फर्दर डिसीजंस लेना, राइट? अब ये जो मिनिस्ट्री है, अब प्राइम मिनिस्टर क्या करता है, वो फर्दर और ड्यूटीज डिवाइड कर देता है. आपकी क्लास में क्या होता है, जब हम डिसिप्लिन मॉनिटर बना देते हैं उसके बाद फर्दर जो डिसिप्लिन मॉनिटर है, या हम उसे कह देते हैं कि तुमने क्लास को पूरी तरह से देखना है, तो ही विल डिवाइड द ड्यूटी. तो क्या करेगा, नोटबुक कलेक्शन की ड्यूटी किसी को दे देगा, लंच मॉनिटर किसी को बना देगा, लाइन मॉनिटर बना देगा, यूनिफॉर्म मॉनिटर बना देगा, फाइन कलेक्शन मॉनिटर बना देगा, एंड सो ऑन. सेम आर प्राइम मिनिस्टर ऑल्सो डू द सेम थिंग. प्राइम मिनिस्टर मिनिस्ट्री बनाते हैं, उन्हें फर्दर डिपार्टमेंट दे दिए जाते हैं, से रेलवे, और फाइनेंस, देन फॉरेन अफेयर्स, डिफेंस. ये तो मैंने आपकी नाम लिखा, देयर आर एम्पल ऑफ मिनिस्ट्री, एम्पल ऑफ एरियाज जहां पे मॉनिटर्स बनाए जाते हैं, ये मिनिस्ट्रीज बनाई जाती हैं, और ये जो मिनिस्टर्स होते हैं देन दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर टेकिंग द डिसीजंस, राइट? हर फील्ड में एक एक मिनिस्ट्री जो है वो दे दी जाती है, राइट? नाउ सो ऑलरेडी एज आई सेड कि पिछले कुछ इलेक्शंस में ऐसा हो रहा है कि एक पॉलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिल रही है, तो कोलिशन गवर्नमेंट ही फॉर्म की जा रही है. एनी हाउ ये था हमारा नेशनल गवर्नमेंट जो लोकसभा के मेंबर्स का. देन कम्स राज्यसभा. राज्यसभा का, जैसे मैंने आपको बताया था कि हम डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करते हैं, दे आर इलेक्ट, द मेंबर्स ऑफ द राज्यसभा आर इलेक्टेड बाय द मेंबर्स ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबलीज ऑफ द स्टेट. तो फिर अब राज्यसभा का फंक्शन क्या होता है, राइट? एक्चुअली राज्यसभा जो होती है इट इज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द स्टेट्स,
ये जो राज्यसभा है ये स्टेट्स की रिप्रेजेंटेटिव होती है पार्लियामेंट, राइट। सो इसका मेन पर्पस क्या होता है कि कोई भी लॉ जो राज्यसभा में बनता है इट हैज टू बी पास इन राज्यसभा ऑल्सो। कोई भी जो लॉ बनाना होता है उसका राज्यसभा से भी पास होना जरूरी होता है, राइट। तो राज्यसभा जो है उसका भी एक इम्पोर्टेंट फंक्शन है इन गोइंग थ्रू द लॉ, राइट। Whatever law is initiated by the Lok Sabha, that as I said, it is to be reviewed. It is to be reviewed, it is to be passed in the Rajya Sabha. So, Lok Sabha ke upar bhi thoda sa pressure hota hai ki Rajya Sabha jo hai isko review kare. Right? So, these are the functions, as far as the selection of statutory government is concerned, usme Lok Sabha aur Rajya Sabha ka kya role hai, that we have. सेकेंड फंक्शन क्या हो जाता है इसका, टू कंट्रोल गाइड एंड इन्फॉर्म द गवर्नमेंट, राइट। द सेकेंड फंक्शन इज कंट्रोल गाइड, राइट, टू कंट्रोल गाइड एंड इन्फॉर्म द गवर्नमेंट। तो हमारी पार्लियामेंट जो है वो गवर्नमेंट को कैसे कंट्रोल करती है, कैसे गाइड करती है और कैसे उसको उसके ऊपर प्रेशर डाला जाता है दैट दे हैव टू वर्क इन द फेवर ऑफ द पीपल। ये सब हम करेंगे इन टुमारोज क्लास।